you still looking at me? Why you still looking at me? हेलो फ्रेंड्स, मैं मोतो वायरस स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो मैं फिर से एक और नए वीडियो के साथ आ चुका हूं फ्रेंड। और गाइस बता दूं कि पबजी माल की तरफ से अभी जस्ट गाइस यहां पे देख सकते हो लगभग आप लोग का 6.6 MB का अपडेट आ चुका है। और गाइस बता दूं कि इसी के साथ यहां पे आप लोग का काफ़ी सारा गाइस यहां पे जो बग था वो यहां पे पबजी माल ने फिक्स कर दिया है। तो गाइस मैं इस वीडियो में आप लोग को बेसिकली इसी के बारे में बताऊंगा कि क्या क्या यहाँ पे पबजी माल ने फिक्स किया है। तो देख सकते हो गाइस यहाँ पे पबजी माल ने खुद यहाँ पे बता दिया गाइस कि क्या क्या पबजी माल की तरफ से इसको फिक्स किया गया है। तो देख सकते हो गाइस यहाँ पे पॉइंट नंबर 1 में बोला जा रहा है कि फिक्स फॉर दी इशू वेयर एक्सट्रीम वेपन कांट बी पिक्ड अप। यानी कि गाइस यहाँ पे जो आप लोग का एक्सट्रीम वेपन है गाइस, आप लोगों को पता है कि जो आप लोग का एयर ड्रॉप आता है उसके अंदर गाइस आप लोग का स्पेशल वेपन आता है जो कि यहाँ पे एक्सट्रीम वेपन रहता है। और गाइस उसको यहाँ पे मतलब पिकअप नहीं हो रहा था, यानी गाइस यहाँ पे कभी कभी क्या हो रहा था कि उसको हम लोग उठा ही नहीं पा रहे थे। तो गाइस ये प्रॉब्लम को यहाँ पे पबजी माल ने फिक्स कर दिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो पॉइंट नंबर 2 में बोला जा रहा है फिक्स फॉर दी इशू वेयर प्लेयर समटाइम्स बोर्ड ए व्हीकल आफ्टर गेटिंग आउट फ्रॉम इट। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा था गाइस कि अगर मान लीजिए आप लोग व्हीकल में बैठे पोचिंकी में, और गाइस अगर मान लीजिए आप लोग यहाँ पे रोजोक में मान लीजिए एग्जाम्पल में आप लोग उतरने का कोशिश करते हो, तो गाइस यहाँ पे क्या हो रहा था कि जहाँ पे गाइस आप लोग यहाँ पे चढ़े थे व्हीकल में, यानी कि अगर मान लीजिए आप लोग पोचिंकी में चढ़े थे तो गाइस डायरेक्ट आप लोग को पोचिंकी में मतलब यहाँ पे फेंक दे रहा था। तो डेफिनेटली गाइस ये काफ़ी बड़ा, और गाइस अगर आप लोग के साथ भी अगर मान लीजिए रैंगल खेले होगे तो डेफिनेटली गाइस आपके साथ भी ये ग्लिच हुआ होगा। और गाइस इसको यहाँ पे स्पेशली पबजी माल ने यहाँ पे देख सकते हो फिक्स कर दिया। उसके बाद गाइस यहाँ पे पॉइंट नंबर 3 में देख सकते हो जो गाइस यहाँ पे आप लोग का एरिना मोड था, उसके अंदर गाइस क्या हो रहा था कि जो आप लोग को यहाँ पे ऑडियो वॉल्यूम था गाइस वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जा रहा था, जिसके कारण से गाइस यहाँ पे क्या हो रहा था कि आप लोग खेल नहीं पा रहे थे, यानी गाइस काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। तो गाइस वो भी यहाँ पे देख सकते हो पबजी माल की तरफ से इसको भी फिक्स कर दिया गया है। उसके बाद गाइस यहाँ पे पॉइंट नंबर 4 में देख सकते हो गाइस बोला जा रहा है कि फिक्स फॉर द इशू ऑफ ओवरली लाउड फायरआर्म साउंड इफेक्ट्स इन चेयर पार्क। यानी कि यहाँ पे जो चेयर पार्क है उसके अंदर गाइस जो आप लोग यहाँ पे गन वगैरह रहता था उसका भी गाइस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो गाइस उसका भी यहाँ पे मतलब पबजी माल ने इसको फिक्स कर दिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट में देख सकते हो लिखा हुआ है फिक्स्ड एंड इशू कॉजिंग एबनॉर्मल टैब डिस्प्ले इन दी फ्रेंड लिस्ट। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा था गाइस, मान लीजिए आप लोग का फ्रेंड लिस्ट में 10 यहाँ पे फ्रेंड ऑनलाइन है, तो गाइस यहाँ पे ग्लिच के कारण क्या हो रहा था गाइस कि आप लोग का एक या बस 2 ही फ्रेंड ऑनलाइन दिख रहा था, बाकी गाइस यहाँ पे ऑनलाइन नहीं दिख रहा था। तो गाइस ये भी यहाँ पे जो आप लोग का टैब डिस्प्ले मतलब प्रॉब्लम आ रहा था उसको भी गाइस यहाँ पे पबजी माल ने फिक्स कर दिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो पॉइंट नंबर 6 में बोला जा रहा है फिक्स फॉर दी इशू वेयर इंडिविजुअल स्किल्स एंड आइटम्स में अपीयर एबनॉर्मल इन रिदम हीरो। तो गाइस अब मेरे को गाइस ये इसके बारे में नहीं पता क्योंकि गाइस मैं इतना ज़्यादा अभी तक रिदम हीरो मोड खेला नहीं हूँ, तो इसलिए गाइस आप लोग कमेंट करके बताना कि ये पॉइंट नंबर 6 का मतलब यहाँ पे क्या हुआ। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट आप लोग देख सकते हो पॉइंट नंबर 7 है, जहाँ पे गाइस देख सकते हो लिखा हुआ फिक्स्ड एंड इशू कॉजिंग क्रैशेस ड्यूरिंग अ मैच रिप्ले। यानी कि यहाँ पे क्या होता है जो आप लोग डेथ रिप्ले जो देखते हो उस टाइम पे गाइस यहाँ पे क्या होता है कि जो आप लोग यहाँ पे वीडियो देखते हो वो गाइस यहाँ पे क्या हो रहा था कि बार बार क्रैश कर जा रहा था, तो इस कारण से गाइस आप लोग देख नहीं पा रहे थे कि कैसे आप लोग यहाँ पे मरे। तो गाइस उसको भी यहाँ पे पबजी माल ने फिक्स कर दिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट में देख सकते हो लिखा हुआ फिक्स्ड एंड एबनॉर्मल डिस्प्ले इशू ड्यूरिंग मैचिंग। यानी गाइस क्या हो रहा था अगर मान लीजिए आप लोग यहाँ पे मैचिंग लगा रहे हो तो उस टाइम पे गाइस यहाँ पे क्या होता था कि मतलब ऑटोमेटिकली गाइस यहाँ पे आप लोग का सेंसिटिविटी का मतलब यहाँ पे आप लोग का मतलब ऑप्शन आ जाता था, या फिर गाइस यहाँ पे कुछ ना कुछ मतलब दूसरा ऑप्शन आ जाता था। तो गाइस उसको भी यहाँ पे फाइनली पबजी माल ने फिक्स कर दिया है। और लास्ट में गाइस यहाँ पे देख सकते हो फिक्स फॉर दी इशू वेयर दी 3rd एनिवर्सरी सेलिब्रेशन इन्विटेशन UI वुड कॉज सम डिवाइसेस टू क्रेश। अब गाइस इसके बारे में भी मेरे को नहीं पता क्योंकि गाइस मैंने आप लोग को बोला कि 3rd एनिवर्सरी का गाइस यहाँ पे जो सेलिब्रेशन मोड है वो मैं गाइस यहाँ पे खेला नहीं, तो इसलिए गाइस इतना मेरे को 3rd एनिवर्सरी के बारे में नहीं पता। तो बेसिकली गाइस यही था कंप्लीट आप लोग का 9 गाइस यहाँ पे जो मतलब आप लोग का पबजी माल की तरफ से फिक्स कर दिया गया है। और गाइस आप लोग कमेंट करके बताना कि ये जो गाइस आप लोग का 9 यहाँ पे मतलब पबजी माल ने बग को फिक्स किया है उसमें से गाइस कौन कौन सा आप लोगों के साथ भी यहाँ पे मतलब ये बग हो चुका है। तो यस गाइस यही था बेसिकली कंप्लीट, मैंने गाइस आप लोगों को बता दिया कि ये 6.6 MB के अपडेट में क्या क्या पबजी माल की तरफ से फिक्स किया गया है। तो यस गाइस बस आज के लिए इतना ही, बाकी मैं मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में एक और नई के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।